हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। और इस वीडियो में आपको बताऊंगा छत्रपति शिवाजी महाराज रिलेटेड टॉप 4 जियो कॉलरटून्स और एयरटेल हेलोटून्स भी। इसका मतलब है भाई आप जियो में और एयरटेल्स में इन कॉलरटून्स को बिल्कुल आसानी से सेट कर पाओगे। जस्ट आपको इस वीडियो को लास्ट तक देख लेना। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करेंगे। हम यूज़ करेंगे भाई माई जियो एप्लीकेशन का। अगर आप एयरटेल्स यूजर्स हो तो आप विंग म्यूजिक का यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ से माई जियो एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ और माई जियो एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ से आपको जियोटून्स पे जाना है और जियोटून्स पे आपको सर्च करना है हमारा फर्स्ट कॉलर टून, तो जिसका नेम आपको स्क्रीन पर सजेस्ट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ हमारा फर्स्ट कॉलर टून। तो इसका नेम आपको वही डालना है जो स्क्रीन पर सजेस्ट होगा। स्पेलिंग मिस्टेक आपको बिल्कुल भी नहीं करनी, नहीं तो आपके सामने एक कॉलर टून ओपन नहीं होगी। तो हमारे सामने आ जाएगी नेम डालने के बाद हमारी फर्स्ट कॉलर टून। आपको विंक म्यूज़िक पे भी यही नाम सर्च करना है। तो यहाँ पर हमारे सामने आ चुकी है हमारी फर्स्ट कॉलर टून। तो इसको मैं आपको प्ले करके बता दूँ, बहुत ही बेस्ट कॉलर टून है, सुन लो। ये हमारा फर्स्ट कॉलर टून। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। अब मैं सर्च करता हूँ हमारे सेकंड कॉलर टून को। जस्ट सारे नेम आपको विंक म्यूज़िक पे भी सर्च करने हैं। तो एयरटेल्स के लिए आपको ये कॉलर टून्स मिल जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर सर्च किया हमारी सेकंड कॉलर टून और ये नेम डालने के बाद आपके सामने ये कॉलर टून आ जाएगी। जस्ट आपको स्पेलिंग मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करनी। तो ये कॉलर टून आपके सामने आ चुकी है। तो मैं आपको इसको प्ले करके बता दूँ, सुन लो। भाई ये हमारी सेकंड कॉलर टोन। अगर आपको पसंद आई तो लाइक ज़रूर कर देना। तो अब मैं सर्च करता हूँ हमारा थर्ड कॉलर टोन। तो इसका स्पेलिंग भी आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। तो आपको वही सर्च करना है। तो ये सर्च करने के बाद आपके सामने ये कॉलर टोन आ जाएगा। विंक म्यूज़िक पे भी आपको यही सर्च करना है एयरटेल्स के लिए। तो हमारे सामने आ चुका है हमारा थर्ड कॉलर टोन। तो इसको मैं आपको प्ले करके बताता हूँ, सुन लो। गाती है धरती है, गाता ये अंबर है, गाती है सारी हवा, तेरे मन में तेरा मेरे मन में। तो भाई ये हमारा थर्ड कॉलर टोन। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। अब हम सर्च करते हैं हमारा फोर्थ कॉलर टोन। तो आपको वही नेम सर्च करना है जो आपके स्क्रीन पर मिल जाएगा। तो ये नेम सर्च करने के बाद आपके सामने कॉलर टोन आ जाएगा। जस्ट मैं यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ तो हमारे सामने आ जाएगा हमारा कॉलर टोन। तो ये हमारा फोर्थ कॉलर टोन है। तो मेरी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है तो इसलिए हमारे सामने ये कॉलर टोन आया नहीं है। तो आपको स्पेलिंग मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करनी। तो आपके सामने आ जाएगा ये कॉलर टोन्स। तो अब मैंने स्पेलिंग सही डाली तो हमारे सामने आ चुका है कॉलर टोन। मैं आपको इसको प्ले करके बता रहा हूँ, सुन लो। ये था हमारा टॉप 4 छत्रपति शिवाजी महाराज कॉलरटून्स। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।